आज मेरे लिए एक पार्सल आया है, हम लोग देखते हैं इसमें क्या है। और ये मेरे हस्बैंड ने ऑर्डर किया मेरे लिए। वाओ, मेरे हस्बैंड नोटिस किए कि आजकल मैं बहुत ज्यादा वीडियो बनाती हूँ, तो उन्होंने मेरे लिए माइक ऑर्डर किया है और हम इसे अनपैक कर रहे हैं। तो इसमें 2 माइक हैं और कुछ चटर-पटर। So now I'm a professional YouTuber. So guys, follow me and हम लोग ट्रिप पे जा रहे हैं। So हम आपको वहां से पूरा अपडेट देते रहेंगे। और भी कुछ है। So माइक के साथ में लीड भी है। So continue with me.